आप लोगों को स्वागत है एक नए वीडियो में। तो इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कि जो ब्लूटूथ होता है, ईयरबड्स या जो भी ब्लूटूथ, एक में साउंड आ रहा है और एक में नहीं आ रहा है, तो उसी के बारे में आज बात करने वाले हैं हम लोग। तो मेरे पास ब्लूटूथ तो है बट कोई कैमरा पकड़ने वाला नहीं है, इसलिए हम ब्लूटूथ नहीं दिखा सकते। पर हाँ, सेटिंग ज़रूर बताएंगे। आप वो ऐसे करके एक बार देख लीजिएगा, नहीं होगा तो फिर कमेंट करके मुझे बोलिएगा। तो सबसे पहले अपना फ़ोन में जो सेटिंग होगा आप लोगों का वो ओपन कर लीजिएगा। ओपन करने के बाद यहाँ पर सर्च वाला आइकन पर क्लिक करके यहाँ पर सर्च कीजिएगा मोनो ऑडियो। मोनो, देखिए यहाँ पर आ गया ये मोनो ऑडियो, इस पर क्लिक कर दीजिएगा। देखिए ये जो है ना, इधर साइड होगा, अगर लेफ्ट में होगा लेफ्ट में तो सिर्फ लेफ्ट वाला कान में सिर्फ आवाज आएगा, अगर राइट तक होगा पूरा तो सिर्फ राइट वाला में साउंड आएगा। और अगर ये जो चिन्ह दिख रहा है ना, चिन्ह ये तो इस पर रहेगा तो दोनों में साउंड आएगा। बस यही प्रॉब्लम की वजह से आप लोगों को एक में साउंड आ रहा होगा और एक में नहीं आ रहा होगा। ये सेटिंग एक बार करके देख लीजिएगा, उसके बाद फिर कमेंट करके बताइएगा जैसा होगा वैसा। बस आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर वीडियो अच्छा लगा भाई तो लाइक कर दीजिएगा, अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा।